सो गाइस यूट्यूब अमेज़न फ्लिपकार्ट वालों ने कुछ पैसे मिलाकर मेरे लिए गिफ्ट भेजा है। मैं कब हो गया ये? तो आज अपन करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। मेरे को इसमें आईफोन लग रहा है। तो गाइस बिना दिमाग का लहसुन दी प्याज करे, चलिए शुरू करते हैं। इसको खोलने के लिए चाहिए एक चाकू। तो फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। कुछ ना निकला तो बेइज्जती हो जाएगी। तो गाइस देखते हैं इसमें क्या है। कुछ नहीं है। तो गाइस वो गिफ्ट दिखाने से पहले फटाफट से 1-2 मिलियन लाइक कर दो। मैं बड़ा ही उखाड़ता हूँ तो फटाफट से लाइक कर दो। ये रहा वो गिफ्ट। कमेंट में बताना कैसा लगा।